तो हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ 30+ साउंड इफ़ेक्ट जो आपके न्यू चैनल के लिए एकदम अच्छे होंगे। एंड ये आपकी वीडियोस में मिलियन+ व्यूज़ लाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे। एंड साउंड इफ़ेक्ट से आपकी ऑडियंस को वीडियो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। रोम रोम भाइयों, चलो सीन है। अबे साले बैगन। A few moments later. रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। वीडियो को आगे देखो, डाउनलोड करने का सही तरीका आगे बताया हूँ। अच्छा ठीक है, समझ गया। टेक्नोलॉजिया। No. तो गाइस, ये साउंड इफ़ेक्ट बिल्कुल सेफ़ है, ना इनसे कोई कॉपीराइट आएगा, ना वीडियो रिमूव होगी। तो आप इनको इजी तरीके से डाउनलोड कर सकते हो। मैंने आपको एक कमेंट सेक्शन में लिंक दिया है, वहाँ पर लिंक पे क्लिक करके सबसे पहले आपको जो मेरी वीडियोस का लिंक कॉपी कर लेना है। फिर उस वेबसाइट में उस लिंक को पेस्ट कर देना है एंड वहाँ पर डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है एंड ऑडियो डाउनलोड क्लिक कर देना है। तो वहाँ से आप ऑडियो डाउनलोड कर सकते हो एंड ये बिल्कुल सेफ़ होंगी। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर एंड एक प्यारा सा कमेंट कर देना। तब तक के लिए बाय बाय।